बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर नीलम देसी टिप्स में आप सबको मेरा अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे सीने की बलगम के खात्मे के लिए। सीने की बलगम ज़्यादातर खांसी की वजह से पैदा होती है। खांसी आमतौर पर फेफड़ों में नज़ले की रतूबत के गिरने की वजह से होती है, जो आहिस्ता आहिस्ता जमा होती रहती है और इसमें जरासीम बनने लगते हैं जो खांसी का सबब बनते हैं। खांसी जब शिद्दत इख्तियार कर जाए तो ये रतूबत फेफड़ों की झिल्ली और नालियों में चली जाती है और फिर शदीद खांसी के साथ साथ बलगम का अखराज भी होने लगता है। इसके अलावा गर्दो गुबार और खराजेदार अशिया का सांस की नालियों में पहुंचना भी इसका सबब बन सकता है। ऐसा शख्स जो बलगम के मर्ज में मुब्तला हो वो लोगों से खिंचाव महसूस करता है। हर वक्त की बलगम का खराज उसे अकेला रहने का मजबूर कर देता है, अकेला रहने पर मजबूर कर देता है। बार बार बलगम आने पर थूकने की वजह से इसके इर्द गिर्द रहने वाले अफराद इससे कतराते भी हैं, क्योंकि इस अमल से एक कराहत सी पैदा होती है। ऐसे अफराद जिन्हें बलगम का मसला आम रहता हो, उनके लिए एक जबरदस्त नुस्खा आप लोगों की खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। जो लोग अभी मेरे चैनल पर आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ बने बेल के आइकॉन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियोस की अलर्ट्स का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। नाज़रीन, इस नुस्खे के इस्तेमाल से शदीद बलगम का भी जड़ से खात्मा हो जाता है। बलगम के खात्मे के लिए जबरदस्त नुस्खा आप लोगों की खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। बलगम के खात्मे के लिए जबरदस्त नुस्खा लिख लीजिए। मनक्का 5 दाने, काली मिर्च साबत 7 अदद या हस्बे जरूरत ले लें। इसका तरकीब और इस्तेमाल का तरीका मैं आपको बता देता हूँ। बाजार से अच्छी किस्म का मनक्का खरीद लें, किसी भी अच्छे पंसार स्टोर से मिल जाएगा। मनक्का बड़े अंगूरों को खुश्क करके बनता है। मनक्का के दानों को दरमियान से खोल लें और इसमें मौजूद बीज निकाल लें। मनक्का से अगर एक बीज निकले तो इसमें एक साबत काली मिर्च रख कर बंद कर दें और अगर 2 बीज निकले तो इसमें 2 काली मिर्चें साबत रख कर बंद कर दें और ज्यादा बीज निकलने की सूरत में सिर्फ 2 साबत काली मिर्चें रखें। अब मुनक्का को तवे पर गर्म करें और गरम गरम चबा कर खा लें। इसके बाद कम अज कम 1 घंटा तक पानी वगैरह का इस्तेमाल ना करें। बेहतर नताइज के लिए मुनक्का का इस्तेमाल रात को सोने से पहले करें। इसके 1 हफ्ता के इस्तेमाल से ही हर किस्म की बलगम और खांसी का मुकम्मल खात्मा हो जाएगा। बलगम होने की सूरत में दिन में 2 दफा जो शांदा पिए। 2 हफ्ता रोजाना के इस्तेमाल से ही फायदा होगा। इसके अलावा 1 हफ्ते तक आधा चाय का चम्मच हल्दी गर्म दूध में मिलाकर पीने से भी फायदा होगा। खांसने, छींकने और जमाई लेते वक्त मुंह को ढांप कर रखें ताकि मुतलका जरासीम मुंह से निकलने वाली पानी के ज़रात के साथ दूसरों तक मुंतकिल ना हो। बलगम आने की सूरत में इसको हर जगह मत थूके, इससे भी जरासीम फैलते हैं और गंदगी में भी इजाफा होता है और गंदगी भी पैदा हो जाती है। बलगम आने की सूरत में थूकदान का इस्तेमाल करें या घरों में आप लोगों ने या ऑफिस वगैरह में अगर आपको ये प्रॉब्लम ज़्यादा पेश आती है तो इसके लिए आप इस तरह करें, कोई छोटा सा कटोरा वगैरह लेकर रख लें या जिस तरह पौधे लगाने वाले गमले वगैरह होते हैं इनमें चूना भर के रख लें। अगर आपको थूक आए तो आप उस चूने पर थूकें, क्योंकि चूना जो है वो इसके जरासीम को ज़ाइल करता है और अपने अंदर सब कुछ जज़ब कर लेता है, जिससे एक तो ना तो गंदगी फैलती है और ना ही जरासीम फैलते हैं। बेहतर है चूना अपने घर में रखें। अगर कोई दाबड़ा वगैरह है या कोई बाल्टी वगैरह है या कोई डिब्बा वगैरह है उसमें चूना जो है वो डाल के रख लें। बार बार थूकें तो उसमें थूकें, उसके ऊपर कोई ढकना वगैरह दे दें ताकि जरासीम जो है वो फैले नहीं। मुनक्का अच्छी किस्म का लें, हर जगह से मिल जाता है, हर पंसार स्टोर से मिल जाता है, हर करियाने वाली दुकान से मिल जाता है। हमारा ये नुस्खा, हमारी ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों को पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ बने बेल के आइकॉन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियोस की अलर्ट्स जो हैं वो आप लोगों को मिल सकें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।